जी माशाल्लाह साहिवाल ब्रीड माशाल्लाह कर जी। ये चेक कर जी बकरा माशाल्लाह। ये जी बकरे चेक कर ले, कम रेट वाले बकरे। अच्छा की पैसे कर इसमें? 90,000 दूंदा ये चार बकरे एक वो दो पर। अच्छा इसका भी कम रेट वाले बकरे माशाल्लाह और खूबसूरत पक्के प्रिंट में माशाल्लाह। ये फेस क्वालिटी चेक कर, ये फेस चेक कर ले माशाल्लाह। 90,000 डिमांड है। ये चेक कर ले। इस वटे ने की है 1,40,000 डिमांड कर ले। ये जी सौदा हो रहा है, चेक कराते हैं आपको। बात चल रही है, अगर कोई फाइनल होती है तो दिखाते हैं आपको। ये चेक कर लो। अच्छा नंबर दो ना। 58 50 99 जी। अच्छा उसे मक्खी चीनी कितनी प्यार मोहब्बत हो वैसी? 15-20 हज़ार छोड़। अच्छा 15-20 हज़ार है जी। अगर चेक कर लें 1 2 3 और ये जोड़ी सरकार की जोड़ी नहीं पैसे कर रहे हो? 260 है ना, निके ना नहीं है ना। 50 ये जी कम रेट वाले बकरे आ गए। 85 हज़ार रुपये डिमांड है, मुनासिब हो जाएंगे। ये चेक कर लो जी माशाल्लाह लाजवाब बकरे। फेस क्वालिटी चेक कर लो माशाल्लाह। ये जी एक और जोड़ी का शौक करे, चेक कर ले बकरे। अच्छा की पैसे करे सरकार जोड़ी ने? फाइनल है पक्के 1,20,000 डिमांड है। ये चेक कर लो जी माशाल्लाह। दो दिन अच्छा नंबर दो 010 58 75 900 ये चेक कर लो जी। ये चेक कर लो क्वालिटी ट्रेन है। ये चेक कर लो जी एक्टिव बकरे हैं जी, एक्टिव एंड हेल्दी। चेक कर लो माशाल्लाह। ये जी इनकी डील हो रही है, चेक करते हैं कहाँ तक पहुँचती है जी। इधर एक और बकरा आ गया, चेक कर सुनाओ की पैसे कर रहे हो? 170 ये भी अपना। इधर की पैसे कर रहे हो? 135 दो ही है। अच्छा 3 ये भी एक खीरा है कितना था बोतल की दोदा थी क्या? रेस नहीं। अच्छा 2 खीरा अगले साल होता। अच्छा चेहरा की पैसे 95 जोड़ी ना इसमें कि ना 35। ये जी चौका क्यों दोदा। ये जी 2 दान में माशाल्लाह। इधर से आपको चेक कराते हैं। ये माशाल्लाह चेक कर काफी वेट में बकरा माशाल्लाह। ये चेक करें, ये भी काफी वेट में बकरा है माशाल्लाह। नंबर है ये 10 53 58 34 026। ये चेक कर लो जी बकरा माशाल्लाह। ये बकरे के लाम चेक कर लो, ब्रीडिंग के लिए भी यूज हो सकता है। ये बकरे चेक कर लो जी माशाल्लाह साहिवाल ब्रीड माशाल्लाह लाजवाब चीज़ है। ये बकरे चेक कर ले पक्के प्रिंट माशाल्लाह। ये चेक कर ले बकरी मादी है। ये चेक कर, ये चेक कर ले जी फेस क्वालिटी चेक कर ले माशाल्लाह। छोटे फेस में माशाल्लाह छिका हुआ वजूद। ये पशम चेक कर ले माशाल्लाह। ये चेक कर ले जी ये चेक कर लाजवाब बकरे हैं जी।
भाई जी वीडियो वाला काम नहीं है, एक मिनट बहुत बंद होता है। ये जी 4 बकरे, ये चेक कर लें। इस जोड़ी का 1,70,000 मांग रहे हैं। ये चारों दोनों, ये भी चेक कर लें। ये चेक कर लें माशाल्लाह, खूबसूरत प्रिंट में बकरा। इसके पाँव चेक कर लें। ये चेक कर लें बकरा माशाल्लाह। सार नंबर देसी ये चेक कर लीजिए बकरा माशाल्लाह। ये जी चेक कर ले जोड़ी। अच्छा की पैसे जी इसके? उसका 50 दूधे नहीं, दूंगा नहीं। खीरा हो जाएगा? नहीं, वो उम्र में पूरा नहीं कंफर्म नहीं है? कंफर्म नहीं है इसमें? पूरा हो जाएगा, अभी खीरा है। ये डाला हुआ है। अच्छा 6 डाले हुए, हो जाएगा समझो। इसके क्या पैसे हैं? उसके 75। 75,000। ये चेक कर लीजिए 75,000 डिमांड है। चेक कर ले, चकवाल बकरा मंडी। ये चेक कर ले। अच्छा नंबर दें 0312 578 1365। ये जी चेक कर लें बकरे आपके सामने। ये चेक कर लें। अजय देखिए पैसे कर रहे हो? जोड़े दा भाई, जोड़े दा जोड़े दा 1.5 लाख रुपया ने पूरा। ओए बचा बचा क्यों मारू सड़ी से ट्रैक। बकरा एक दोंदा होगा ना, एक दान करने वाला ने। ओ दान करने वाला? ये दान करने ये वाला दोंदा? एक जोड़े देने। अच्छा एक ही जोड़े दे। जी ये जोड़े दे की पैसे? ए जड़ा ने ना एक दान करने वाला ने, एक अच्छा। 75,000 रुपया। 75 है अकेले दा? ये 80,000 रुपया ने 80,000। दोंदा ने। अच्छा दोंदा इस दा इसदा भी आवाज 80,000 रुपया ने। ये तो भी 80,000। अच्छा मैं दसो कि प्यार मोहब्बत कितनी हो जल्दी? ऐसे जी 5-5 रुपया छोड़ देता हूं। 5 तो जाको जाय करनी राजी सन पता नहीं बकरे भी देखो ना जी, मैं मन नहीं। करदा ही नहीं है मंडी वाले ओ मैं पता लगे मैं तो फिर भी कह रहा कि आज कल 5 तो बच्चे भी नहीं राजी, वो भी कहना कि मैंने जड़ा ना। अल पैना जेड़े की गल होती ने ना, वो जोड़ी लपसी ने जड़ा ना 40 दी। अच्छा ए लपसी ने 65 दा। ये 65 दा? ये भी 65 दा लपसी ने। अच्छा ये भी 65 दे। जी अच्छा ओ हो जासी। जी सर जी कंफर्म है। ये जी माशाल्लाह चेक कर। ये जी चेक कर ले। अच्छा नंबर दो सर। 0305 नहीं पंजाबी 0305 0305 58 58 97 97 131। 131। ये जी इनके पास माल है, रेट भी कम है, मुनासिब रेट है। बकरे और आपको चेक कर सकते वजन हैं देखो, जैसा आपको माल चाहिए मजीद आप इनसे रब्ता कर सकते हैं, आपको माल मिलेगा। अच्छा को कार्गो चाहे तो मिल जासी? कार्गो भी मिल जाती। मिल जासी। जी कार्गो भी मिल जाती। ये 3 बकरे चेक कर लें जी, लाजवाब बड़े और हैवी वेट। चेक करते हैं इनके पास क्या डिमांड है, क्या रेट है, पूछते हैं भाई से कि क्या डिमांड करते हैं इनकी। बकरे चेक कर लें, बड़े कद काठ में बीतल बकरे। ये चेक कर लें। तो साथ के पैसे करने पे इसने 170 दूंदे आ जाओ क्या नहीं थोड़े बहुत ये लो। इसका फेस चेक कर ले माशाल्लाह। ये चेक कर ले लाजवाब फेस। इसका फेस चेक करें माशाल्लाह। ये चेक कर लीजिए।